ढीला रखना है, ठीक है ना। कोई ताकत नहीं लगानी, बिल्कुल आराम से लेटना है और एक गहरी सांस लो आप और धीरे धीरे छोड़ो उसे। इसको लूज रखो, इसको बिल्कुल ढीला रखना है। हाँ हाँ बिल्कुल। एक गहरी सांस लीजिए, छोड़िए, इजी, लूज लूज बिल्कुल ढीला। हाँ सांस लीजिए, छोड़िए, बिल्कुल ढीला छोड़िए। हाँ बिल्कुल। ढीला, लूज लूज बिल्कुल। करवट लेने में ये तरफ, इस साइड करवट में। हाँ एक साइड और आगे आ जाइए। बस बस ठीक। इस पैर को सीधा रखना है, एक पैर इसको मोड़ कर रखना है, बस ऐसे रखना है। ये हाथ यहाँ रखिए, ये चीज। ढीला छोड़ देना बिल्कुल। एक गहरी सांस लो, छोड़ो बिल्कुल। हाँ लेट जाइए, बिल्कुल ढीले छोड़ना है। अब उसका रख मिल जाओ। उसी तरीके से आपको पकड़ लेना है, ये पैर सीधा रखना है, ये पैर। हाँ ठीक है। एक गहरी सांस लीजिए, छोड़िए, बिल्कुल लूज लूज रखना है। हाँ बिल्कुल ढीला। हाँ टाइट नहीं करना। सीधे सीधे लेट जाओ। ढीला छोड़ देना, ढीला ढीला बस। ढीला छोड़ना बिल्कुल। हाँ टाइट नहीं करना इसको बिल्कुल। ढीला ढीला।
सीधे बैठ जाओ, सीधे बैठ जाओ, पैर इधर। ठीक है, लूज रखना, ठीक है ना। यहाँ पे सीधे खड़े हो जाओ, उस तरफ ऐसे करना है, हाथ ऐसे करना है, ठीक है ना आपको, ऐसे, ठीक है। अभी नहीं रुक जाओ, थोड़ा उधर खड़े हो जाओ। अब रख लो, हाथ ऐसे करो, बांध बैंड करो, ढीले रखना इसको, टाइट नहीं करना ज़्यादा, ठीक। अब झूल जाना है, ऐसे पीछे को झूल जाओ, चलना नहीं है, हाँ ऐसे रख लो बस, ठीक है। ढीले रखना है, ज़्यादा टाइट नहीं करना, एक गहरी सांस लो, छोड़ो, छोड़ दो, अब छोड़ दो, ऐसे, हाँ झूल जाओ, ठीक है। अब देखो कहीं दर्द तो नहीं है, जो शरीर बॉडी में पेन था वो तो है नहीं है, हाँ हाँ, और बाकी और कहीं दर्द जहाँ पे रहता था है कहीं भी? नहीं, अभी तो नहीं है। शरीर में दर्द जो रहता था तो वो तो है नहीं है, ठीक है।